हमारे बहुत सारे किसान भाइयों को समस्या रहती है, उनके फार्म पर बछड़ियाँ तैयार नहीं होती है। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि हम अपने फार्म पर बछड़ियाँ कैसे तैयार करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे फार्म पर एक बछड़ी है। अभी इसको हम अलग रखते हैं, अलग खिलाते हैं। इसके बाद आप देख सकते हो इसकी हेल्थ भी आप देख सकते हो अभी के टाइम पर बहुत ज़्यादा होगी, तो आप इन्हें मिनरल मिक्सचर भी खिला सकते हैं। हम ये करते हैं। इसके साथ साथ में हमारे फार्म पर 24 घंटे पानी भी अवेलेबल रहता है, खाना भी अवेलेबल रहता है। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए। तो इस तरीके से हम अपने गौशाला का सिस्टम रखते हैं।